शुभम ठाकुर जी, आपका फ़ोन आया है। फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। शुभम ठाकुर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। शुभम ठाकुर जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है। फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे। प्लीज़ बात को समझें और फ़ोन को रिसीव करें और ढेर सारी बातें करें। शुभम ठाकुर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। शुभम ठाकुर जी, प्लीज़ बात को समझिए और फ़ोन को रिसीव करें